हम जैसे तुरे फिरते हैं पैंतीस साल हो गए किसी ने दिक्कत नहीं दी वो ले अगर आप हेट स्पीच बोलने वालों को वाई प्लस सिक्योरिटी दोगे तो इससे क्या होता है कि ऐसे लोगों को बढ़ावा मिलता है इनको रोकना चाहिए जो भी हेट स्पीच करता है वो किसी भी पार्टी का हो किसी भी संगठन का हो किसी भी धर्म का हो अगर आप हेट स्पीच वाले बंदे को लोकसभा टिकट देते हैं किसान को जो जीप जीप के नीचे दौड़ देता है उसको टिकट देते हैं तो वायलेंस बढ़ेगा या घटेगा ये आप बता दीजिए पार्टी के साथ मैं यहाँ अंदर आने से पहले गुरजीत सिंह औजला मेरा भाई है उससे बात की है बाहर भी ये पहले दिन ही उसको सवाल करें कि कौन वकवद्धी है कौन अतवादी है ये जो पंजाबी है देश का आज से चालीस साल पहले जब कहीं अनाज नहीं होता था हिंदुस्तान में पंजाब में होता था यही टिट भरते थे सारे पंजाब को खिलाते थे दूसरी बात उन्नीस की लड़ाई में मद्रासी छोड़कर आप रिकॉर्ड निकाल लें मदरासी छोड़कर बंदूकें राइफल छोड़कर बॉर्डर पर खेमकंद सेक्टर में भाग आए थे पीछे और पंजाबी पीछे से जाकर लड़े थे किसी आर्मी से इतिहास ले ले पंजाबी वहाँ मरे थे ना कोई और अभी आप ये क्यों पंजाबियों को अबादी अव, बोलेगी आपको तो बताता हूँ जिस सरकारों में चलता है पंजाब में भी यही हुआ जब लोकसभा इलेक्शन चल रहे थे तो कुछ नौजवानों ने सवाल पूछा एम पी जो कैंडिडेट थे तो कुछ बठिंडा के थे एक फरीदकोट में हुआ उनके परिवार को भी उठा लिया गया आप कार्रवाई कीजिए जे फ्रीडम ऑफ स्पीच है ना आप बोल सकते हैं तो यही है कि तानाशाह तो नहीं है ना कंगना भी तानाशाह नहीं है कोई कांग्रेस का एम होगा वो भी तानाशाह नहीं है पर कुछ तो होना चाहिए ना तानाशाह तो नहीं हो जाता आपको किसने इलेक्ट कर लिया अच्छा यही बात अगर जो आज़ाद कैंडिडेट हमारे तो जीते हैं पंजाब में अगर यही बात वो करें तो उनको आप गुंडा बोलेंगे उनको आप टेररिस्ट बोलेंगे तो उस कानून तो सबके लिए एक है ना तो हम कहते हैं कि सबके लिए पंजाब के लिए भी कानून एक हो हिमाचल के लिए भी कानून एक हो आम नागरिक के लिए भी वही हो और एमपी के लिए भी वही हो ठीक है तो वायलेंस करता है दो वायलेंस होते हैं एक तो फिजिकली होती है एक आपकी आवाज़ से होती है जब कंगना ये बयान देती है कि ये खालिस्तानी है ये टेररिस्ट है चीन बाग के साथ उसे मिलाया जाता है तो उस वक्त कंगना पे क्या कार्रवाई हुई क्या किसान इस देश के नागरिक नहीं है दूसरी बात उसने हेट स्पीस की पंजाब के खिलाफ उसको लोकसभा टिकट दी गई मिश्रा जी यूपी में ठीक है उन्होंने किसान पे गाड़ी चला दी आठ किसान मारे गए वहां पे उनको लोकसभा टिकट दे दी गई ठीक है सर तो यहाँ पे जो लोग हेड्स भी देते हैं जो यहाँ पे एक स्लोगन बहुत बड़ा चला था तब देश के गद्दारों को गोली मारो सालों को क्या देश का कानून उन पर लागू नहीं होता है सिर्फ किसानों पर लागू होता है सिर्फ पंजाब पर लागू होता है दूसरी बात इसी पंजाब में थोड़े दिन पहले बीजेपी कद्दावर नेता है जिसमें प्राइम मिनिस्टर मोदी जी भी आए थे तो आप बता दे कब सिक्योरिटी में चूक हुई क्या टेररिस्ट अटैक हुआ कौन सा यहाँ पे टेररिस्ट अटैक हुआ आप बोल देते एक व्यक्ति बोल देता है तो कांग्रेस बात का प्रूफ दे कि पंजाब में खालिस्तानी कोई आतंकवादी है कोई ऐसी घटना हुई है अच्छा उन्होंने बोल दिया वो बड़े आदमी उनकी मान लिखी किसान का कुछ नहीं भाई साहब वो सोलह साल से वो लड़की जॉब कर रही है आज तक उसकी एक भी रिपोर्ट नहीं है तो अगर कुछ हुआ है अगर धुआँ उठाए तो कहीं से आग लगी होगी ना अगर उसकी इंसल्ट हुई होगी दो बातें होती हैं आप किसी चीज को दबा रहे हैं उसका एक लिमिट होती है कि कितना प्रेशर झेल सकता है तो एक दिन तो वो फटेगा ना इंडिपेंडेंट जांच हो उसकी फुटेज बाहर आए लोगों को पता लगे देखो अभी लोक लहर बनी है लोगों में गुस्सा है जो कुछ कंग, जो कंगना ने ट्वीट एक ऑफिशियल बयान आया ठीक है तो मैं वही बोला नहीं सर आपके चैनल बोल रहे हैं आप कैसे बोल रहे हैं फिर चलो सर सर वो तो नहीं है जब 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 कंगना बयान देती है कि जो किसान धरने पे बैठे हैं वो 100-100 रुपए के लिए बैठे हैं वो तो ऑफिशियल बयान है ना उस पे क्या कार्रवाई की गई ये ऐसे कंगड़ा के ट्वीट भी आ रहे हैं बार-बार देखो वो पंजाबीयांदे जख्मों दे ऊपर लून छिड़क रही है या की ट्वीट कर रही है ये वो पंजाबी ने जेड़े आज तो 40 साल पहले देश दा भर दे इथे पंजाब की फसल हुंदी किथे हुंदी सी 1971 कंप्लेनेंट कोई भी मैं आपके ये तो ये तो सब न्यूज़ चैनल बता रहे हैं आपके चैनल बोल रहे हैं नहीं इसमें इसमें दो इसमें दो बातें होती हैं ना तो भी एक फुटेज आई है कि उसने थप्पड़ मारा है अगर फुटेज नहीं आई है तो किस भी हाल पे उस पे पर्चा दर्ज किया है सेकंडली वो सीआईएसएफ की जवान है अगर वो अपनी ड्यूटी ड्यूटी पर मुश्त है वो अपनी ड्यूटी कर रही है तो किस आधार पर पे उस पे पर्चा दर्ज किया है अगर इंडिया का कानून सबके लिए एक है तो संसद के लिए वही है अगर सिक्योरिटी की बात आती है अगर कल को वहाँ पे कुछ हो जाए तो सी आई एस पे एस एफ के जवानों पर कार्रवाई आ गई ना तो आपने सिक्योरिटी अपना ड्यूटी से नहीं की अगर वो अपनी ड्यूटी कर रही है तो संसद को क्या हक है चाहे वो एम पी बन गए उनको क्या हक है कि वो रूल को ब्रेक करें कहीं पर प्रावधान है यहाँ पर कि आप रूल ब्रेक कर सकते हैं अगर आप एम पी बन गए या एम एल ए बन गए ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਯੋ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜੇ ਕੁਝ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਬਾਕੀ ਇਹ ਸਪੋਰਟ ਵਾਲੀ ਕਿਰਦਨਾ ਹੈ ਸੱਚਾਈ ਜਿਹੀ ਲੱਗੀਆਂ ਉਹਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆ ਗਿਆ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਜੇ ਉਹਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੀ ਆ ਬੇ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਯੋ ਕਿਸਾਨੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਆ ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆ ਗਿਆ ਪਰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਵੀਡੀਓ ਤੇ ਵਾਇਰਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ੱੱਕਾ ਮਾਰਿਆ ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਕੁਛ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਕੌਰ ਖਾਲਸਤਾਨੀ ਕਹਿ ਕੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਐਂਟਰੀ ਕੀਤੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਪਰਸ ਚੈੱਕ ਕਰਾਓ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਸੰਸਦ ਦੇ ਸੰਸਦ ਦਾ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨੇ ਸੌਂ ਦੇ ਚੁੱਕੀ ਨਹੀਂ ਸੰਸਦ ਤੇ ਅਜੇ ਬਣੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਐ ਤੇ ਸਰਟੀਫੀਕੇਟ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਲੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ ਜਿਹੋ ਉਹਨੇ ਪਰਸ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ ਤੇ ਉਹਨੇ ਪੜ ਕੇ ਕਲਿੰਦਰ ਕੁਆਰ ਵੀ ਕੌਰ ਖਾਲਸਤਾਨੀ ਖਾਲਸਤਾਨੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ ਸਿਕਿਉਰਟੀ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੋਰ ਵੀ ਹਾਈ ਫਾਈ ਜੈਟ ਪਲੱਸ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਬਣਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆ ਕੀ ਖਾਲਸਤਾਨ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਮੈਂ ਅਟਾਚਿਆ ਖੇਰ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਬ੍ਰਦਰ ਆ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦਾ ਆਗੂ ਆ ਸਰਮਨ ਸਿੰਘ ਪੰਦੇਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸੀ ਹੁਣੇ ਮੇਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਆ